أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا وبشر المؤمنين وبشر بأن لهم من الله فضلا كبيرا صدق الله سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ اے عالم نجوم و جواہر کے کردگار اے کار ساز دہر و خداوند بحر و بر مجھ کو بھی گرہ شام و سحر کھولنا سکھا پلکوں پہ میں بھی چاند ستارے سجا سکوں میزان خصم مجھ کو گوہر تولنا سکھا دل مبتلا ہے کب سے عذاب سکوت میں تو رب نطق و لب ہے مجھے بولنا سکھا الحمدللہ رب العالمین تمام تعریفیں اللہ بزرگ و برتر کے لیے جو ہمارا خالق ہمارا مالک ہمارا پالنہار ہے بے حساب لا تعداد درود و سلام مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس پر کہ آپ ہی کے طفیل کارخانہ قدرت رما دوا ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا میزبان سمیر احمد اور اس وقت آپ ربیع النور کی پرکیف ساعتوں میں جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا میں عقیدت اور احترام سے منایا جا رہا ہے ملاحظہ کر رہے ہیں صوت القرآن مقابلہ حسن قرات کا گرینڈ فنالے اور یہ سفر فرسٹ ربیع الاول پہلی ربیع الاول یکم ربیع الاول سے شروع ہوا اور قرآن خوبصورت انداز سے پڑھنے کا قرینے کے ساتھ طریقے کے ساتھ آرائش کے ساتھ تزئین کے ساتھ یہ سلسلہ الحمدللہ چلتے چلتے آج گرینڈ فنالے تک آن پہنچا اور وہ شخصیت جنہوں نے ہر ایپیسوڈ کی ہر پروگرام کی ابتدا صوت القرآن کے تلاوت قرآن مجید سے کی کسی تعارف کے محتاج نہیں الحمدللہ دنیا نعت ہو دنیا قرات ہو الحمدللہ آپ کو سب اپنا رول ماڈل اپنا آئیکون اپنا ہیرو مانگتے ہیں اور مانتے ہوئے الحمدللہ جس نے بھی آپ کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کی وہ بھی آسمان نعت ہو قرات کا ایک تابندہ ستارہ بنا پہلے دن سے بحیثیت منصف ہمارے ساتھ موجود آج گرینڈ فنالے میں آپ کا پھر سے خیر مقدم کرتا ہوں قاری وحی ظفر قاسمی صاحب سر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قاری صاحب بہت خوشی ہو رہی ہے الحمدللہ آپ کی محبتیں شفقتیں دعائیں اور آپ جس انداز سے اصلاح کرتے آئے حوصلہ افزائی کرتے آئے ہمارے نوجوان قرا کی الحمدللہ آج گرینڈ فنالے کا مجھے بڑی خوشی ہے کہ ماشاءاللہ یہاں تک لوگ پہنچ گئے فائنل تک پہنچ گئے ماشاءاللہ یہ قاری حضرات اور بڑے خوبصورت طریقے سے انہوں نے پڑھا ہے اور یہاں تک پہنچے ہیں الحمدللہ اور جو نہیں آ سکے جو یہاں تک نہیں پہنچ سکے وہ بھی محنت کریں گے
तो इंशाल्लाह एक दिन वो भी यहीं पे आ जाएंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और नाज़रीन मुझे ये बताते हुए बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि पेरी डॉट्स की तरफ से आज जो हमारे चीफ गेस्ट हैं उन्होंने हमें मेहमान खुसूसी के तौर पर आज के ग्रैंड फिनाले में ज्वाइन किया है। और ना के सिर्फ आज के आप चीफ गेस्ट हैं बल्कि आप भी आसमान नात का एक ताबिंदा चमकता हुआ सितारा है। ARYQ TV के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आप इन्हें मुलाहिजा करते हैं, इनको सुनते हैं, इनको पसंद करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आका करीम अलैहिस्सलाम की मिदहत से जो जुड़ जाए फिर उसके ऐसे ही चर्चे हुआ करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे चीफ गेस्ट इरशाद अंजुम कुरैशी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। सर आपका भी खैर मकदम माशाल्लाह, आपने रौनक बख्शी हमारे इस आज के ग्रैंड फिनाले को। और कारी साहब आपकी इजाजत से मैं चाहता हूं कि बिला ताखीर हम मुकाबले की जानिब बढ़ें और आज जिन तीन टीमों के माबेन ये मुकाबला है, ग्रैंड फिनाले है, मुकाबले हुस्ने किरात सौतुल कुरान ग्रैंड फिनाले की पहली परफॉर्मेंस टीम W पेश करने के लिए तैयार है। तो आइए चलते हैं और देखते हैं कि किस खूबसूरत अंदाज से ये आज तिलावत करने की सआदत हासिल करते हैं। आप लोग तैयार हैं माशाल्लाह, तो आपका टाइम शुरू होता है। भाई ग्रैंड फिनाले यार, थोड़ी मुस्कुराहट होनी चाहिए। आपका टाइम शुरू होता है अब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما माशाल्लाह माशाल्लाह। नाज़रीन आप जश्न विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर देखें किस खूबसूरत अंदाज से कुरान समात करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह वालिदैन जो इन नौजवान कुर्रा के हैं वो भी यकीनन दुआएं दे रहे होंगे ARYQ TV को कि अल्हम्दुलिल्लाह सरकार के इस प्यारे महीने में सरकार को सबसे ज़्यादा मोहब्बत जिस किताब से है, अल्लाह की लारेब किताब कुरान मजीद से आयात बय्यनात तिलावत कर कर किस अंदाज से ये नौजवान हमारे दिलों को मुनव्वर कर रहे हैं। हकीकत में ARYQ TV की यही सही और यही काविश रहती है कि ये दरसगाह का किरदार अदा करे और नौजवान चाहे वो
किरात हो, चाहे वो इसके अलावा तकरीरी मुकाबला हो, इसके अलावा मालूमाती खजाने हों, ये बच्चे अपनी झोलियों को यहाँ से भरें, अपने दिलों को मुनव्वर करें और फिर पूरी दुनिया में पाकिस्तान का और इस्लाम का नाम रोशन करें। अल्हम्दुलिल्लाह पहली परफॉर्मेंस सुनकर ही आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि ग्रैंड फिनाले में टीम्स कितनी ज़बरदस्त तैयारी के साथ आई हैं और अब इसके बाद टीम डब्ल्यू के बाद टीम एन तैयार है और वो अपनी कारकर्दगी पेश करेंगे, तिलावत करने की सआदत हासिल करेंगे। तो आइए चलकर देखते हैं कि वो किस अंदाज से तिलावत करते हैं और किस कदर ज्यादा हमारे कारीउल कुर्रा कारी वही जफर कासमी को आज मुतमईन कर पाते हैं, मुतासिर कर पाते हैं और इस फाइनल को जीत पाते हैं। يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده كما كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين صدق الله العظيم الله اكبر سبحان الله ما شاء الله। नाज़रीन देखें किस अंदाज से, किस खूबसूरत अंदाज से तिलावत कुरान मजीद से हमारे कुलूब को मुनव्वर करने की ये टीम सआदत हासिल कर रही है। मुकाबला अपनी जगह लेकिन दिल खुश हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। साहिब कुरान के प्यारे प्यारे महीने में विलादत के प्यारे प्यारे दिन प्यारा प्यारा कुरान प्यारे प्यारे अंदाज से पढ़ा जा रहा है माशाल्लाह। अल्लाह इन बच्चों को, इन नौजवानों को सलामत रखे और इसी तरह ये तिलावत कुरान से हमारे कुलूब को मुनव्वर करते रहें। टीम एन जिन्होंने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी और ग्रैंड फिनाले में नाज़रीन ऐसी ही परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट की जाती है और अब आज के इस फाइनल डे सौतुल कुरान के मुकाबले उसने करात लास्ट परफॉर्मेंस की जानिब बढ़ रहे हैं और देखते हैं कि वो कौन सी टीम है जो आज फर्स्ट आती है, कौन सेकंड, कौन थर्ड। वैसे तो कारी साहब ने गाहे बगाहे इन नौजवानों की हौसला अफजाई करते हुए हक बात की कि जिसने भी इस अंदाज से तिलावत कुरान अरवाई क्यू टी वी के प्लेटफॉर्म पर करने की सआदत हासिल की है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में वो जीत चुका, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में वो सुरखुरु हो चुका। चलिए देखते हैं लास्ट परफॉर्मेंस आज के ग्रैंड फिनाले की टीम एफ की जानिब से।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من صدقت يا رب العالمين. माशाल्लाह माशाल्लाह नाजरीन आपने मुलाहिदा की तीसरी और आखिरी परफॉर्मेंस मुकाबले हुस्न क़िराअत सौतुल कुरान ग्रैंड फिनाले की ये लास्ट परफॉर्मेंस थी। तीनों ही हमारी टीम्स ने भरपूर कोशिश की है, बल्कि देखें कितना अच्छा लग रहा है माशाल्लाह, कितना खूबसूरत हसीन मंजर है कि हर टीम का हर नौजवान कारी ये कोशिश कर रहा है कि वो बेहतर से बेहतर अंदाज से तिलावत कुरान करने की सआदत हासिल करे। क्या खूबसूरत हसीन मंजर आज पेश किया गया इस सौतुल कुरान ग्रैंड फिनाले पर, सभी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और पेरीडॉट्स के जानिब से मैं आपको बताता चलूं, आज के हमारे चीफ गेस्ट इरशाद अंजुम कुरैशी साहब पेश करेंगे 1,00,000 रुपये का कैश प्राइज फर्स्ट आने वाली टीम को, और जो टीम सेकंड आएगी उसको पेश किया जाएगा 45,000 का कैश प्राइज, और जो थर्ड पोजीशन लेने वाली आज की टीम ग्रैंड फिनाले में होगी सौतुल कुरान उनको पेश किया जाएगा 25,000 रुपीस का कैश प्राइज। तो चलते हैं कारीउल कुर्रा फखरुल कुर्रा फखरे पाकिस्तान फखरे आलम इस्लाम सफीर इश्क मुस्तफ़ा कारी वही जफर कासमी की तरफ, और जानते हैं कि आज के ग्रैंड फिनाले की मुकाबले हुस्न क़िराअत सौतुल कुरान में आपको कारी साहब कैसी लगी परफॉर्मेंसेस? माशाल्लाह जो आज परफॉर्मेंस हुई है फाइनल में, वाकई लग रहा था फाइनल हो रहा है, और बहुत ही खूबसूरत तीनों टीमों ने बहुत अच्छा पढ़ा है, बहुत ही अच्छा पढ़ा है माशाल्लाह। और मेरे लिए बड़ी मुश्किल एक पैदा कर दी कि मैं ये सोचने लगा किसको किसको आगे ले जाना चाहिए। क्या बात है, लेकिन मेरे लिहाज से सब आ गए हैं माशाल्लाह माशाल्लाह, सभी जीत गए आज, और जो जो भी इसमें शरीक हुआ सब जीत गए अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का पाक कलाम इन्होंने पढ़ा है, कुरान का खूबसूरत सफर था कारी साहब, कुरान का तो पढ़ना ही माशाल्लाह एक ऐसे बरकत है, और मैं भी यही सोच रहा था कि आज थोड़ा मुश्किल होगा कि कौन जो है फर्स्ट सेकंड थर्ड होगा, लेकिन माशाल्लाह बहुत ही अच्छा इन्होंने पढ़ाया, बहुत खूबसूरत तरीके से पढ़ाया, और मैं ARYQTV को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने ये मौका फराहम किया कि अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर
इन बच्चों को अपनी सलाहियतों को उजागर करने का मौका नसीब हुआ इनको। हमारे लिए भी सआदत की बात है कारी साहब, पहले दिन से माशाल्लाह आप शरीके सफर रहे और बहुत ही खूबसूरत अंदाज से आपने फराइद मनसबी भी सर अंजाम दी और उसके साथ साथ जिस अंदाज से आपने हौसला अफजाई की है इन नौजवान कुर्रा की, इंशाल्लाह आगे चलकर ये दुनिया के बड़े बड़े कारी बनने वाले हैं। मेरी भी बड़ी सआदत है कि मैंने यहाँ मुनसिफ के फराइज अंजाम दिए और मेरी कोशिश यही होती है समीर भाई कि किसी तरह भी जिसका जो हक है उसको पहुँच जाए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कभी ये नहीं सोचा कि इसको नहीं देना, इसको ऐसा करना है, इसको ऐसा, कभी नहीं। हमेशा मैंने सोचा है कि जो हकदार है उसको इसका हक पहुंचे, मिल जाए। जज़ाकअल्लाह जी। नाज़रीन, आज के इस सौतुल कुरान के ग्रैंड फिनाले में थोड़ी देर में अनाउंस कर दिया जाएगा कि कौन सी टीम है जिसने फर्स्ट पोजीशन हासिल की है, किसने सेकंड पोजीशन लिए और कौन तीसरे नंबर पर रहा। लेकिन जैसे कि कारी साहब ने कहा, तीनों ही आज जीत चुके हैं। बहुत खूबसूरत अंदाज से तिलावत कुरान पढ़ी गई और हक अदा हो गया। आप समझ लें कि मेहनत वसूल हो गई। माशाल्लाह ये क्या खूबसूरत सफ़र रहा। एक तरफ हमारे चीफ गेस्ट इरशाद अंजुम कुरैशी साहब हैं और दूसरी तरफ हमारे चीफ जस्टिस कारी भाई जफर कासमी साहब हैं। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे कारी साहब। और नाज़रीन, ARY QTV की जानिब से अवार्ड्स शील्ड्स जो हैं वो हमारे तमाम टीम्स के अंदर फर्स्ट सेकंड थर्ड आने वालों में तकसीम की जाएंगी। उसके साथ साथ सोवीनियर दिया जाएगा और जैसे कि मैंने आपसे अर्ज किया कि पेरीडॉट्स की तरफ से कैश प्राइजेस भी दिए जाएंगे। तो अब चलते हैं रिजल्ट की तरफ और देखते हैं कि वो कौन सी खुशनसीब टीम है जिसने आज फर्स्ट पोजीशन ली और कौन सी खुशनसीब टीम है जिसने सेकेंड, और सारे ही खुशनसीब हैं। फर्स्ट सेकेंड थर्ड आने वालों को हम अनाउंस करते हैं। जी नाज़रीन, जश्न ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर पेश किया गया मुकाबले हुस्न क़िरात बउनवाने सौतुल कुरान। आज आपने मुलाहिदा किया ग्रैंड फिनाले, क्या खूबसूरत अंदाज से तिलावत कुरान मजीद से इन नौजवान कुर्रा ने, इन खुश इल्हान कुर्रा ने हमारे कुलूब को मुनव्वर किया। अल्लाह इनको सलामत रखे। लेकिन रस्म दुनिया है, किसी ने फर्स्ट आना है, सेकंड, थर्ड, और वो वक्त आ गया है जिसका आप बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं। और हमारे नौजवान जितने भी कुर्रा हैं उनके दिल जोर जोर से धड़क रहे होंगे कि आया कि कौन सी टीम आज फर्स्ट आई है, कौन सी सेकेंड और कौन सी थर्ड। और हमारे चीफ जस्टिस कारी वही जफर कासमी साहब भी मुस्कुरा रहे हैं और क्योंकि फैसला कारी साहब के हाथ में है तो नाज़रीन देखना यह है कि कौन सी टीम। कारी साहब डायरेक्टली आप अनाउंस कर देंगे, बल्कि मैं चाहता हूं कि पहले थर्ड पोजीशन जो है वो हम अनाउंस कर दें ताकि फर्स्ट और सेकंड का सस्पेंस जो है ना वो बाकी रहे। समय भाई इतना अच्छा पढ़ा इन तीनों ने माशाल्लाह कि थोड़ा सा मुझे सोचने का मौका दें जरा सा। अच्छा, ताकि फिर मैं बताऊँ आपको। यानी कि सस्पेंस और बढ़ गया है, क्यूरियोसिटी और ज्यादा बढ़ गई है। कारी साहब कह रहे हैं आई वॉन्ट मोर टाइम, मजीद वक्त चाहिए। ऑन दिस ऑस्पिशियस ओकेजन ऑफ क़िरात कॉन्टेस्ट जिस अंदाज से इन नौजवानों ने तिलावत की है यकीनन सब काबिले मुबारकबाद हैं। और सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ जो जो इसमें शरीक हुए अल्हम्दुलिल्लाह, और उनको अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का पाक कलाम पढ़ने की सआदत नसीब हुई, ये इनके लिए बहुत बड़ी और इनकी आवाज पूरी दुनिया तक कारी साहब पहुंची, उसको रिकॉग्नाइज किया गया, बहुत बड़ी सआदत की बात है। और मैं चाहता हूँ कारी साहब अब आप मजीद इंतजार हमारे नाज़रीन को ना कराएं, कम से कम थर्ड की अनाउंसमेंट अब आप कर दें। मुकाबला हुस्न क़िरात सौतुल कुरान, थर्ड पोजीशन लेने वाली खुश नसीब टीम इस ग्रैंड फिनाले के मौके पर। जी कारी साहब माशाल्लाह पढ़ा तो तीनों ने बहुत अच्छा है, लेकिन मेरी नज़र में जो तीसरे नंबर पर टीम आई है वो है टीम W। माशाल्लाह, थोड़ा सा आगे आ जाएं, टीम W थर्ड पोजीशन आपने इस ग्रैंड फिनाले के मौके पर ली और कारी साहब ने पहले ही आपको मुबारकबाद दे दी हमारी तरफ से भी और तमाम देखने वाले नाज़रीन की तरफ से भी आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और ARY QTV की जानिब से इंशाल्लाह सोवीनियर्स और अवार्ड शील्ड्स भी होंगी। उससे पहले मैं चाहता हूं हमारे चीफ गेस्ट इरशाद अंजुम कुरैशी साहब पेरीडॉट्स की तरफ से जो कैश प्राइज है थर्ड पोजीशन लेने पर 25,000 का, वो हमारी इस विनर टीम को पेश करें। आ जाए बेटा, आगे आ जाए यहाँ पे, और इरशाद भाई से आप अपना इनाम वसूल करें। माशाल्लाह, और कैलकुलेटर पर डिवाइडेड बाय 3 करके आपने ये कैश जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करना है। माशाल्लाह, अल्लाह आप सबको सलामत रखे। माशाल्लाह माशाल्लाह मुबारक। और मैं चाहता हूँ कि कारी साहब आप अपने दस्ते मुबारक से जो हमारा सुवीनियर है थर्ड पोजीशन जी ये जीतने वाली थर्ड पोजीशन लेने वाली टीम को पेश करें। बहुत बहुत मुबारक, बहुत बहुत मुबारक। माशाल्लाह और नाज़रीन विदाउट एनी फर्दर डिले मुकाबला हुस्न क़िरात सौतुल कुरान, वो खुश नसीब टीम जिसने आज सेकंड पोजीशन ली है, अगर हमने उसका नाम अनाउंस कर दिया तो जो फर्स्ट पोजीशन लेने वाली टीम है तो वो क्यूरियोसिटी वो सस्पेंस खत्म हो जाएगा। इसलिए कारी साहब मैं चाहता हूँ
कि सेकंड से पहले आप फर्स्ट का डायरेक्ट अनाउंसमेंट करें, क्योंकि सब बड़ी बेचैनी से अपने घरों पर भी मुंतजिर हैं, और खास तौर पर इन नौजवान कुर्रा के वालिदैन, इनके बहन भाई और तमाम फैमिली वाले तो बड़े मुंतजिर होंगे शिद्दत के साथ कि आया कि आज के इस ग्रैंड फिनाले में फर्स्ट पोजीशन कौन सी टीम ने हासिल की है, क्या फरमाइए? आपने बड़ा अच्छा याद दिला दिया कि मैं इनके वालिदैन को भी मुबारकबाद देना चाहूंगा, सबके वालिदैन अल्हम्दुलिल्लाह जो जो यहाँ शरीक हुए हैं कि उन्होंने इन बच्चों को इस तरफ रागिब किया पढ़ने के लिए, सुभान अल्लाह, अल्लाह का पाक कलाम पढ़ने की तरफ रागिब किया अल्हम्दुलिल्लाह, मैं उनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ और इन सबको भी मुबारकबाद पेश माशाल्लाह। तो कारी साहब मैं चाहता हूँ कि अब आप बाकायदा अनाउंस कर दें, क्योंकि मैं मुझे ऐसा लग रहा है आप भी चाह रहे हैं कि थोड़ा सा जो है ना वो इसको डिले किया जाए अनाउंसमेंट को, और इनकी धड़कनें बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं, ऐसा ना हो कारी साहब मसला हो जाए, तो मैं चाहता हूँ कि आप अनाउंस कर दें कि आज मुकाबला है उसने किरात सौतुल कुरान ग्रैंड फिनाले, वो खुश नसीब टीम जिसने आज के इस ग्रैंड फिनाले में फर्स्ट पोजिशन पहली पोजिशन हासिल की है वो खुश नसीब टीम है। जी कारी साहब, मेरी नजर में वो टीम है टीम एफ, माशाल्लाह टीम एफ, सुभान अल्लाह, आगे आ जाएं और फर्स्ट पोजीशन आपने ली है। मैं चाहता हूं इरशाद अंजुम कुरैशी साहब हमारे चीफ गेस्ट पेश करें ₹1,00,000 का कैश प्राइस पेरी डॉट्स की तरफ से। जी इरशाद भाई, आपको बहुत बहुत मुबारक हो जी, माशाल्लाह भाई चेहरों पर मुस्कुराहट फर्स्ट वाली होनी चाहिए यार, ठीक है बहुत मुबारक, ये आपका ऐसा माशाल्लाह रिसीव करे, और ये एआरवाई क्यूटीवी की खुशी शफकत है कि जिन्होंने इतना बड़ा प्लेटफॉर्म आप लोगों को प्रोवाइड किया, कोई भी हारा नहीं है, सब जीत गए, सब जीत गए। कारी वही जफर कासमी की बात है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड, कारी वही जफर कासमी साहब हमारे दुआ फरमाएं इस एआरवाई क्यूटीवी के लिए, दुआ फरमाएं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इसको दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए, अल्हम्दुलिल्लाह आप जैसे लोगों के लिए मेहनत कर रहा है और हमेशा करता रहेगा इंशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह एआरवाई क्यूटीवी को क्रेडिट जाता है, एआरवाई उन्होंने मौका फराहम किया कि इतने इनको सलाहियत अपनी उजागर करने का मौका नसीब हो गया। जी नाजरीन माशाल्लाह फर्स्ट पोजीशन लेने में कामयाब हुए, और अब हमारे चीफ जस्टिस कारी वही जफर कासमी साहब अपने दस्ते मुबारक से फर्स्ट पोजीशन लेने पर यह अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस अवार्ड शील्ड पेश कर रहे हैं एआरवाई क्यूटीवी की तरफ से, और इसके साथ साथ सोविनियर भी हमारे इन नौजवानों के साथ इन खुश नसीब खुश इल्हान कुर्रा के साथ जाएगा माशाल्लाह। बहुत बहुत मुबारक आपको एआरवाई क्यूटीवी की पूरी टीम की तरफ से, आपको आपके वालदेन को आपके उस्तादों को माशाल्लाह जिन्होंने आपको इस काबिल किया माशाल्लाह। और अब नाजरीन जाहिर सी बात है कि आपको पता है 72 ये पार्टिसिपेंट्स थे, 24 टीमें थी, और उन 24 टीमों में से वो टीम जो आज सेकेंड नंबर पर आई है इसका मतलब ये हुआ कि उसने भी 22 टीमों को पीछे छोड़ा, उसके बाद सेकेंड पोजिशन ली, तो सेकेंड पोजिशन लेना बहुत बड़ी बात है आज के इस ग्रैंड फिनाले सौतुल कुरान के, सेकंड पोजीशन लेने वाली टीम, अब कोई सस्पेंस और क्यूरियोसिटी नहीं है, तो मैं चाहता हूं कि टीम एन आप भी आगे आ जाए, माशाल्लाह आपने सेकंड पोजीशन ली है बहुत बड़ी बात है और बहुत खूबसूरत पड़ा, इसमें कोई मुबालगा आराई नहीं है कारी साहब माशाल्लाह, बहुत अच्छा पड़ा माशाल्लाह। इरशाद अंजुम कुरैशी साहब सेकंड पोजीशन लेने वाली टीम को कैश प्राइज पेरी डॉट्स की तरफ से पेश कर रहे हैं ₹45,000 का, और इसके साथ साथ कारी वही जफर कासमी साहब हमारे चीफ जस्टिस हमारे मुंसिफ जो पहले दिन से शरीक सफर रहे अपने दस्ते मुबारक से सेकंड पोजीशन लेने पर हमारी इस खुश नसीब टीम को इन खुश इल्हान कुर्रा को ये माशाल्लाह अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस शील्ड ऑफ एप्रिसिएशन एआरवाई क्यूटीवी की तरफ से पेश कर रहे हैं, और इन नौजवानों के साथ भी सवीनियर जाएगा। और नाजरीन ये आपने मुलाहिदा किया सौतुल कुरान का ग्रैंड फिनाले, मैं अपने चीफ गेस्ट इरशाद अंजुम कुरैशी साहब सर आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, और बिलखसूस मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हमारे मुनसिफ और हमारे साथ मुशफिक हमारे साथ मेहरबा, बहुत प्यारा सफ़र रहता है चाहे वो रमदान की यादें हों या ये रबीउल अव्वल की, कारी साहब अल्लाह आपको सलामत रखे, जज़ाकअल्लाह सो नाइस ऑफ यू, और ये मोहब्बत है अल्लाह ताला सलामत रखे, और कारी साहब का साया हम पर इसी तरह मौला सलामत रखे, आफियत दारैन आपको नसीब फरमाए, इसी अंदाज से आप कुरान की और साहिब कुरान की जिक्र, आपके लिए भी मैं कहना चाहूँगा कि जिस मोहब्बत और खुलूस के साथ इतने अच्छे तरीके से आप इस प्रोग्राम को लेकर चले हैं अल्लाह ताला आपको और मजीद कामयाबी नसीब करे, अल्हम्दुलिल्लाह। कारी साहब आपने कह दिया मेहनत वसूल हो गई है माशाल्लाह। आखिर में जाते जाते मैं कारी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ और इस पूरे प्रोग्राम के चीफ जस्टिस के तौर पे प्राइज अंजाम देने पे मुबारकबाद पेश करता हूँ, और मैं एक छोटा सा नजराना इनकी खिदमत माशाल्लाह नाजरीन पेश कैश प्राइज है वो कारी वही जफर कासमी साहब को हमारे चीफ जस्टिस को पेश किया जा रहा है माशाल्लाह, मेरे लिए बड़ा एजाज। और आपको ये जानकर खुशी होगी कि इस प्रोग्राम सौतुल कुरान के होस्ट को भी
इरशाद अंजुम कुरैशी साहब अपने दस्ते मुबारक से खुद ही अनाउंस कर दिया है, ये मेरे लिए आसानी कर दी उन्होंने। माशाल्लाह, जज़ाकअल्लाह, सोना ही सोफी होता है साहब, माशाल्लाह, बरकत हो गई है माशाल्लाह। और नाज़रीन, जाते जाते बस इतना ही कि अपना बहुत ख्याल रखिएगा। रबीउन नूर की इन पुरकैफ सातों में ARY जो सआदतें हासिल कर रहा है उन सब में आप हमारे साथ हैं, इसी तरह आपका और हमारा साथ बना रहे ताकि इस्लाम की, साहिब कुरान की और कुरान की खिदमत और उसका जिक्र होता रहे। अपने मेज़बान सुमैर अहमद को ARYQTV के प्लेटफॉर्म से, प्रोग्राम सौतुल कुरान से इन दोनों साहिबान की मोहब्बतों और इजाज़त के साथ इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.